अरे बाप रे! अरे बाप रे! पेट से आवाज़ आ रहा है बहुत ज़ोर से। अरे बाप रे! हेलो डॉक्टर साहब। मेरे पोते के पेट से आवाज आ रहा है। क्या हो गया उसको? आके देखिए, जल्दी से हमारे घर पे आइए, जल्दी से आइए। अरे चिंटू, जल्दी से खेलने के लिए चलो, बहुत सारे बच्चे आए उधर, हमको बुला रहे हैं। जल्दी से चलो पिंटू, जल्दी से चलो। अबे नहीं आ सकता बे, पेट से आवाज़ आ रहा है। क्या हो गया पता नहीं। डॉक्टर भी आने वाला है, आया नहीं अभी तक। जल्दी से तू ही खेलने के लिए जा, मैं नहीं आ रहा। जा तू जा। आई एम कमिंग। क्या हो गया तुमको? क्या हो गया? इतनी देर करता है बुड़बक, जल्दी से नहीं आ सकता क्या? तुझे बुलाया ना मैं, जल्दी से। पेट से आवाज आ रहा है, बोल रहा है तो सुना ही नहीं देता क्या? आके पूछता है क्या हो गया, क्या हो गया। जल्दी से देख इसको। बेटा तू इधर बैठ जा, जल्दी से बैठ इधर। ठीक हाँ है तो ठीक इधर है। दर्द हो रहा है क्या बेटा तुमको? इधर हो रहा है? नहीं डॉक्टर साहब, इधर नहीं हो रहा है। हाँ तो इधर हो रहा है? इधर हो रहा है? नहीं नहीं डॉक्टर साहब, इधर भी नहीं हो रहा है। अबे बेवकूफ कहीं के। उस बच्चे को नहीं, इस बच्चे को हो रहा है। इधर लुढ़का है ना, ये वाला बच्चा है वो। ओके ओके। तो बच्चा तू इधर हो जा, साइड में हो जा, मैं इधर बैठूंगा आके। हाँ ओके तो डॉक्टर बेटा साहब, इधर से ओके। आवाज आ रहा है कि इधर से आ रहा है? नहीं डॉक्टर साहब, नीचे से आ रहा है, थोड़ा नीचे। हाँ तो इधर से आ रहा है? हाँ हाँ डॉक्टर साहब, इधर से ही आ रहा है। अबे बेवकूफ कहीं के, ये तेरे दिल की धड़कन है, समझ में नहीं आता क्या? बेन फुकट बुलाता है मुझको। अगली बार ऐसा नहीं बुलाने का, समझ गया? चिंटू चलना, खेलने के लिए जाते हैं, अब तो चल। बेवकूफ कहीं का। बेवकूफ कहीं क्या बोल रहा है तुझको पिंटू?